इमरान साहब बता रहे हैं कि यहाँ से बहुत ज़बरदस्त ठंडी किस्म की हवा आती है। जो तड़ में हमारे गेस्ट आए हुए कराची से, कोई इटली से आए हुए हैं। मैं क्या उस वक्त कोई यूट्यूबर नहीं मिला उन्हें बनाने के लिए मूवी शूवी। तो सामने हमारे जुबैर साहब हैं जो कि शायद स्विमिंग कर बैठे हैं और अब पता नहीं डाइट के मूड में है या ये मुझे बाइट कर रही हैं नीचे पाँव में, छोटी छोटी मछलियाँ। हो रहा है मेरा स्पा हो रहा है और वो बड़ी मछलियाँ भी हैं वहाँ पर। और ये केव है, अंदर आप चलते जाएंगे तो और ठंडी ठंडी चीजें हैं आपके पास आते हैं। हवा इंडिया बाका देखिए एयर कंडीशन। इमरान साहब बता रहे हैं कि यहाँ से बहुत ज़बरदस्त ठंडी किस्म की हवा आती है। ये कुदरत का एक करिश्मा है कि जितनी गर्मी ज़्यादा होगी उतनी ही जो है हमारे पास ठंडी हवाएं आएंगी। और लोकल विलेजर्स क्या है कि यहाँ पे गर्मी हद से ज़्यादा पड़ती है, अपने गांव से तकिए ला के यहाँ पे सो जाते हैं। तो उनके आप नीचे देखेंगे कि चटाइयाँ भी हैं और इसका आज तक कुछ नहीं पता कि क्या चीज़ है, कैसे है। ये कुदरत का एक कानून है। ये आप ऊपर देख सकते हैं कि एक गारनुमा बना हुआ है। ये यहीं तक कि आगे जा रही है? सर ये आगे भी जा रही है लेकिन कोई भी आगे जा नहीं सका आज तक। थोड़ा बहुत विजिट इन्होंने किया हुआ है, फर्दर इसके बाद कुछ भी नहीं। वाह जी वाह। ओल्ड हाईलैंड है अंदर हवाया बैंकॉक खबर अच्छा और बात ये ना था। ये वो चटाइयाँ हैं जो लोकल लोग आते हैं और गर्मियों में यहाँ पे लोग सोते हैं। और ये लोकल विलेजर हैं तो इन्होंने आवाम के लिए सहूलत भी रखी हुई है। चाहे कभी किसी को चाय पिलाते फ्री ऑफ कॉस्ट, कभी पैसों में पिलाते हैं। तो इनका जो गुजर सफ़र है मवाश इनका इसी चीज़ है। ज़बरदस्त ज़बरदस्त। साल आबा अब आई घणा साल पुरानी आ सही त असांजे माना वॾनि खां वठी ॿुधंदा था अचूं। दोस्तो इन्हनि पाण खोटियो या ये हा हा इन तमामु नंढो सोराग जंहिंमां हवा ईंदी आहे। हा हिन जी असुलियत आहे सियारे में तमामु गर्म हीटर जी आहे ऐं गर्मियुनि में एसी खां वधीक थधो। हिकिड़ो मिनट। ये बता रहे हैं कि ये सर्दियों में जो है उल्टा तव्हां चुप। ये बता रहे हैं कि ये सर्दियों में जो है वो गर्म हवा देता है और गर्मियों में जो है वो ठंडी हवा देता है। तो हाँ हाँ जाना कुछ जाता था। तो इसके आप जो लोग आते हैं यहाँ पर अपना तकिया अपनी चादर वगैरह लाते हैं तो उसके क्या चार्ज करते हैं? कोई चार्ज नहीं है। जो बैठ के चाय माय पीते तो ठीक है, नहीं तो कोई चीज़ नहीं है। ये घूमने के लिए जैसे बता रहे हैं कि आप कभी कभी मुसाफिरों को मुफ्त में चाय भी पिलाते हैं। बिल्कुल पिलाते हैं, बहुत सारे आते हैं। कि यहाँ की जो सिंधी सकाफत है, मेहमान नवाजी है, वो इससे साबित होती है कि ये यहाँ पर जो लोग आते हैं थोड़ा स्टे करते हैं उनको फ्री ऑफ कास्ट चार्ज चाय भी पिलाते हैं। मेहमान नवाजी की एक आला मिसाल कायम करते हैं। ज़बरदस्त। आपकी बेटो चाय पिलाओ, चाय अच्छी मिलेगी, दूध मूड साफ है। बहुत बहुत मेहरबानी। ज़बरदस्त ज़बरदस्त। चलो सर जी ये देखें एक लोकल विलेजर ने एक छोटा सा ठिया खोला है। तो इंसान चाहे तो सब कुछ कर सकता है और भीख मांगने से बेहतर है कि छोटा सा आप काम करें। और इस बेचारे ने एक बड़ा अच्छा काम किया कि ये लकड़ियों पे बनाता है, आप ये देख सकते हैं इसका। और ये दूध है और ये पतीला है। तो इंसान अपने गुजर के लिए सब कुछ कर सकता है अगर करने पे है। ये डब्बे पे ले आता हूं। और यहाँ पे पानी की बड़ी तकलीफ है। सो लोग जो हैं ये काम करते भी हैं लेकिन मैं आप दोस्तों से इस तवस्सुल से ये भी कहूँगा कि आप सेवन शरीफ आएँ और ये इस केव को ज़रूर देखें।
और हम शाहिद भाई को ये भी कहेंगे कि हमारे दोस्तों को दावत दें बाहर से जो आ रहे हैं अब्रॉड से, वो बिल्कुल, तो आए ये चीज़ देखें। और अभी ये रूट, एक चीज़ मैं आपको और बताऊं, रूट नीट एंड क्लीन है। सिक्योरिटी के हवाले से लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन जो है वो कुछ भी नहीं है। इजीली रात को 1 बजे 2 बजे आप आ सकते हैं। और आपको शायद भाई ने रेस्ट हाउस भी दिखाया होगा कि गवर्नमेंट का रेस्ट हाउस है, नॉमिनल चार्जेस पे और एयर कंडीशन विद, तो इजीली लोग गर्मियों में भी आ सकते हैं। लेकिन सिंध का घूमने का मज़ा जो ठंड का है वो इतना गर्मियों में नहीं। ज़बरदस्त, बहुत अच्छी जो है इन्होंने बातें की हैं, अच्छी मिसाल दी है, अच्छी एडवाइस दी है। और हमें अपने कंट्री को, अपने प्रोविंस को प्रमोट करना चाहिए, टूरिज़म को प्रमोट करना चाहिए। और ये बिल्कुल जो है वो पहाड़ी सा यहाँ पर ये रेंज है, खीरसर रेंज, उसके बीच में ये गार बनी हुई है। बहुत एक ये ना एक स्पॉट है जो विज़िट करना चाहिए। और इधर और भी लोकल जो है वो है। मैं आपको यहाँ पे ये बता दूँ कि ये जो है एग्रीकल्चर लैंड है। और ये खीरथर का आपने देख रहे हैं कि ये आप पहाड़ ऊपर देखें, ये खीरथर रेंज है। और ये रेंज जो है कराची से चलता हुआ बलूचिस्तान तक जाता है। और इसमें गोरखिल आता है, बडरो जबल आता है। तो जहाँ सर्दी जितनी ज़्यादा पड़ती है उतनी गर्मी भी ज़्यादा पड़ती है। तो एक आप यहाँ देख सकते हैं कि बैक साइड पे एग्रीकल्चर लैंड है और वो हमारी गाड़ी खड़ी हुई है। लोकल विलेजर्स हैं यहाँ पे और क्रॉप अभी जो है वीट का चल रहा है। तो बहुत ही एक पीसफुल इन्वायरमेंट है, परिंदों की आवाज़ें आ रही हैं और एक गांव जैसा माहौल है। तो अपने भी अच्छा है, रोड वगैरह अच्छे नीट एंड क्लीन है। और आपको हम लास्ट में एक कुछ नंबर्स देंगे, अगर कोई भाई सिंध में आके हमारे साथ विज़िट करना चाहे हम आपको पर्सनली चल के एक विज़िट भी करवा सकते हैं। सिंध टूरिज्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन वाले जो है ना वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। उनके जो रिजॉर्ट्स बने हुए हैं वो भी बहुत अच्छे हैं और गाइड्स भी हैं। अभी जहाँ हम जा रहे हैं रनीकोट, वहाँ पर इनके टूरिस्ट गाइड्स हैं। तो आपको जो है कोई भी किसी भी किस्म की परेशानी मुश्किल नहीं होगी। एक्सेस भी अच्छे हैं, आपको रहने की जगह भी अच्छी मिलती है, गार्ड्स मिलते हैं। इतनी अच्छी एरिया लोकेशन है यहाँ पर। ये पहाड़ जैसे आपको भाई इमरान भाई ने बताया, तो काफ़ी जो है ना यहाँ पर प्रमोट कर सकते हैं हम टूरिज़म को। तो आप सब लोगों को ये है कि आप अपने मुल्क को, अपने कंट्री को एक्सप्लोर करें और आप बच्चों को फैमिली के साथ आएँ। तो यहाँ पर कोई भी लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन भी ऐसी कोई नहीं है। आराम से आप बच्चे फैमिलीज़ के साथ आ सकते हैं, घूम सकते हैं। अभी मैं आया हुआ हूँ, ये रनीकोट का ही एक पोर्शन है, सेक्शन है, जहाँ पर एक झरना बह रहा है और इसको कहते हैं परियन जो तड़। तो परियों का जो है वो एक कहते हैं कि ये नहाने की जगह है, पूल है। तो वो अभी यहाँ मेरे सामने उसका पानी स्ट्रीम बह के गुज़र रहा है और ये एक चैलेंजिंग टास्क है कि यहाँ से जो है हमें गुज़रना है पैदल। तो ये चलते हैं, इस स्ट्रीम को क्रॉस करते हैं। सागे रस्तो जो अचे पियो कहिड़ो वारो देखो हीअं हीअं वञो अचां पियो हीअ असां हितां थो करे कहिड़े पासे खां था चओ हलो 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 तो भरींदुसि न बीठे में थोड़ी भरबो हलो हलो भरो भरो भेनू था हलो
ये एक स्टोव सा बना हुआ है आर्टिफिशियल सा। तो ये एक ऐसा स्पॉट है जहाँ पर लोग आके खुद से कुकिंग वगैरह भी करते हैं, एक पिकनिक मना सकते हैं। बहुत ही प्यारा सा खूबसूरत सा मकाम है, पहाड़ी सा इलाका है और नीचे झरना बह रहा है पानी का, ज़बरदस्त साफ़ पानी। और वहाँ पे थोड़ा सा एडवेंचर करना है, थ्रिल करना है। हमारे जो बाकी दोस्त हैं इमरान साहब और ज़ुबैर साहब, वो जो हैं यहाँ पर आके कुछ स्विमिंग या कम से कम जो है ना अपने फीट ट्रेंच करना चाहते हैं। हम भी करेंगे। सो लेट्स गो एंड हैव सम फन, फुल ऑन फन। यहाँ पर कुछ कराची से भी दोस्त आए हुए हैं, तो ये भी टूरिस्ट हैं या विजिटर्स हैं। क्या हाल है जी आपके सबके? कैसा रह रहा है आपका टूर और कैसा एंजॉय कर रहे हैं? कैसा लगा ये रनीकोट वाला इलाका? और पानी के साथ ये बड़ी ज़बरदस्त एरिया है और इसको जो है डेवलप करने पता चलना चाहिए, डेवलपमेंट होनी चाहिए, यहाँ पे रोड्स वगैरह डेवलप होने चाहिए। हाँ हाँ, ताकि लोग आएँ। और इनमें वैसे भी कोई ऐसी जगह है नहीं जहाँ लोगों को आना चाहिए। आज पहुँचे हुए हैं परिंजो तड़, और परिंजो तड़ में हमारे गेस्ट आए हुए हैं कराची से, कोई इटली से आए हुए हैं। हम ले रहे हैं स्पा। इटली से भाई आप आए हुए हैं? और आपका नाम सर? मेरा नाम जहांजेब सर। हाँ, और दूसरे दोस्त भी यहाँ से कराची से? अब तो लोग कराची से आए। मैं अमजद, हाँ, फारूक और फहद। और फर्स्ट टाइम आए हैं यहाँ फर्स्ट टाइम आए। यहाँ? फर्स्ट टाइम रनीकोट में, उधर कोट की तरफ आए? नहीं, इस इलाके में फर्स्ट और इस इलाके में हाईवे से पहली दफा इधर उतरे। कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है कि जो वहाँ से यहाँ तक रास्ता था ना, तो हमें तो ऐसा लगा था पता नहीं आएगा भी कि नहीं आएगा। हाँ, एंड नहीं हो रहा था। और रास्ते में कुछ भी नहीं है, इवन कोई बंदा भी नजर नहीं आता, कोई जानवर भी नजर नहीं आता आपको। हाँ, और टूटे हुए खस्ता हाल रोड है, गाड़ी जगह जगह गड्ढों में जाती है। सही है, सही है। डेवलपमेंट यहाँ पे हो तो फिर तो यहाँ पे रश लग गया लोगों का। हाँ, ये कि डेवलप होना चाहिए, रश होना चाहिए। अच्छी जगह है, खूबसूरत जगह बहुत खूबसूरत जगह है। हाँ, तो वहाँ के जो पीस आ रहे ना, उन्होंने स्पेशल प्रोटोकॉल दिया था, तो बड़े वो दिखाई चीज़ें वाकई में वहाँ पे। अच्छा इमरान साहब कुछ आप बताएं ना यार। सर ये परिंजो तड़ है, ये चश्मा है, और अगर आगे जाएंगे तो गबूलों का गांव है, वहाँ से आता आता यहाँ पे आगे फिर ये जाता है ज़मीन खेती बाड़ी। गबूलों का गांव, गबूल कम्युनिटी है, तो उनका ये गांव है, वहाँ से चश्मा निकलता है। और यहाँ आके ये आगे जो कल्टीवेशन करते हैं, यहाँ से जो आपके जो खेती बाड़ी है, यहाँ से पानी ये वहाँ यूज़ होता है। तो आज हमारा इसको परिंजो तड़ क्यों कहते हैं? सर लोगों का मानना है किसी दौर में चांदनी रात में कुछ परियां आती थी आसमान से और नहा के चली जाती थी, तो किसी ने देखा था। ये बात हमने सुनी सुनाई है सर, सुनी सुनाई है, देखी दिखाई नहीं। मैं कह रहा हूँ उस वक्त कोई यूट्यूबर नहीं मिला उन्हें बनाने के लिए मूवी शुरू। तो कहने का मकसद ये, तो इसका नाम उसी वजह से रखा गया है परिंजो तड़। तो आज हमारी जो एक्सकेवेशन थी या एक्सप्लोरेशन ज़्यादा थी, वो जो थी परिंजो तड़। तो आज ये हमने देखा, पानी बहुत खूबसूरत, साफ, क्लीन, नीट, क्लीन। शेरगढ़ जो है हमारे भाई नहीं जा सके, इसके लिए हमें तो सामने हमारे ज़ुबैर साहब हैं जो कि शायद स्विमिंग कर बैठे हैं, और अब पता नहीं डाइव के मूड में या क्या, खुदकशी के मूड में लगता है, या डाइविंग के मूड में। ये मुझे बाइट कर रही हैं नीचे पाँव में, छोटी छोटी मछलियाँ। हो रहा है मेरा स्पा हो रहा है, और वो बड़ी मछलियाँ भी हैं वहाँ पर।
शायद आपको नज़र आए। कटाई गई है। ये देखें मेरा स्पा हो रहा है। हिकिड़ी कुदरत जी फैक्ट अथव त अलाह साईं ज़मीन एतिरी हल्की आहे जो अलाह साईं हिन ते वज़न रखियो आहे। जेकॾहिं तव्हांजा इहे पहाड़ जेके तव्हां वटि ज़िलज़िला छो था अचनि लैंडस्लाइडिंग थी आहे। कहिड़ी हीअ त लैंडस्लाइड थी थियनि। हूअं हिकिड़ी ॻाल्हि थी कजे जेके असीं पहाड़ कटियूं पिया न इहे ॾाढो हिकिड़ो ये पहाड़ वञी समुंड में वञी पैदा थियनि। समुंड में पैदा थियनि थियूं। आ जाओ चले